on social media who are Big Boss's fans, then the contestants के fans जो negative बोलते हैं वो भी thank you, जो positive बोलते हैं वो भी thank you, जो मेरी तारीफ करते हैं उसके लिए भी thank you, जो मेरी बुराई करते हैं उसके लिए भी thank you. Absolutely. Big Boss is Big Boss. It's a package. You know, it's a mixed package of everything, good, bad, and ugly. And it's. और ज़्यादा करके ये आपका channel ही करवाता है? नहीं, बिल्कुल नहीं. पक्का? पक्का. चलो. जो celebrities अंदर जाएंगे वो खुद करेंगे. आप करवाएंगे. तो यहाँ पर जो press members हैं, आप इनसे कुछ कहना चाहेंगी? So actually, I just want to welcome them. Good afternoon, everyone. And thank you for joining us. This is that time of the year when everybody is eagerly awaiting the launch of the biggest television show, Big Boss. So I'm delighted to invite you to this launch of Big Boss in its new avatar, an avatar which is going to be very, very different, an avatar which will really पलटा हिंदी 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 अभी सरनान जी आप बहुत अच्छी तरह से बोल सकते हैं. बिग बॉस चाहते हैं कि आप हिंदी में बात करें. मैं ट्राई कर रही हूँ लेकिन मेरी मातृभाषा हिंदी नहीं है. अच्छा, आप समझ सकते हैं मेरी दुविधा. बट राष्ट्रभाषा तो है. एब्सोल्युटली एब्सोल्युटली. So, therefore, in its new avatar, it's going to be a very befitting answer to 2020. It is going to stand up against all adversity. It is going to positivize everything that is out there. And it's going to give viewers an entertainment like it has never seen before. It is going to give viewers everything that they've been deprived of. Jaise ki maine kaha, wahan movie hall hai, shopping mall hai, स्पा है, जिम है. तो आप जो लॉकडाउन में आप जो नहीं कर सकते हैं वो सब कुछ बिग बॉस के हाउस में है और इसीलिए एक धमाकेदार एंटरटेनिंग शो होने वाला है. एंड दैट्स व्हाट दे शुड रियली एक्सपेक्ट. तो इस साल नए स्पॉन्सर आए हैं. यस, कैन यू प्लीज टेल अस अबाउट देम. सो आईड लाइक टू टेक दिस अपॉर्चुनिटी टू थैंक आवर स्पॉन्सर्स फॉर पार्टनरिंग विद अस ऑन दिस सीजन ऑफ बिग बॉस. एंड आवर प्रेजेंटिंग स्पॉन्सर इज मोबाइल प्रीमियर लीग. We have powered by sponsors with Dabur Dant Rakshak Ayurvedic Paste and Tresemme. And we have associate sponsor Ching's. And I would really like to thank them for joining us on this journey of Big Boss. I would also like to invite now on stage Mr. Abhishek Madhavan, Senior Vice President, Growth and Marketing, Mobile Premier League, to talk about our partnership. And thank you, ladies and gentlemen, for joining us today once. I would urge you to take care, stay safe, and stay healthy in mind, body, and soul. God bless you all. Thank you. Thank you. Bye-bye, Nina ji. Bye. Thank take you. Care. Nice talking to you. See you. Nice talking to you. Good luck. Once we start shooting. So, ye hai MPLK SVP, Growth and Marketing. Welcome to the show, Abhishek. Thank you. Thank you, Salman. मेरी पहली पिक्चर थी MPK, मैंने प्यार किया. तो आप हमें बता सकते हैं कि ये MPL क्या है? MPL एक गेमिंग ऐप है. इट्स अ मोबाइल गेमिंग ऐप विद मोर देन 50 प्लस गेम्स अक्रॉस वेरियस डिफरेंट कैटेगरीज. सो सम ऑफ द टॉप गेम्स आर लाइक फैंटेसी क्रिकेट, वर्ल्ड क्रिकेट चैंपियनशिप. अरे वन सेकंड अभिषेक, जस्ट नाउ अरबाज शोड मी समथिंग दैट यू आर डूइंग. यप यप यप, वी वर्क. आई जस्ट सॉ इट, इट्स आउटस्टैंडिंग. Yep, yep, yep. Day before yesterday, he showed it to me. So, Abhishek, why has MPL chosen to associate with Big Boss this time? So, MPL is a gaming app, and pretty much our entire TG is anyone and everyone in India who has a smartphone. So, we want to reach out to every single household in the country. And honestly, when the opportunity came to us, what better way to reach the entire country than via Big Boss, which is one of the biggest reality TV shows in India, and of course via Salman Khan, who's the biggest superstar in the country. So it was pretty much like a no-brainer for us to take up this opportunity. So, Big Boss ke through, aap kis tarike ka engagement karna cha rahe hain? So the brand recall and the buzz associated with Big Boss is generally very strong amongst the public, and a bunch of activities that we have planned on the show, on colors and also on food.
we expect ki a lot of the viewers of the show will come onto the app and try out the property. And Big Boss 4 mahine tab chalta hai, to we hope lakho darshakon jo dekhte hain show ko, they'll hopefully get to know about the brand and also try the app sometime over the next 4 months. तो आपके लिए कुछ फन इंटरेक्शंस ऑर्गेनाइज किए गए हैं जिनमें आपको गेस करना है कि कौन होगा बिग बॉस सीजन 14 का विनर. मजाक कर रहा हूं, कौन होंगे बिग बॉस सीजन 14 के 2020 के कंटेस्टेंट्स. अभिषेक, वुड यू लाइक टू से समथिंग? सो द विनर्स, द गाइस हु गेस करेक्टली विल बी विनिंग सम vouchers from NPL. तो आप में से कौन विनर्स बनेंगे ये पता चलेगा 3 अक्टूबर को जब बिग बॉस 14 शुरू होगा. थैंक यू, ऑल द बेस्ट टू ऑल ऑफ यू एंड थैंक यू अभिषेक. थैंक यू सलमान. होपिंग फॉर अ लॉन्ग एसोसिएशन अभिषेक. सेम हियर. टिल द टाइम आई एम इन बिग बॉस. ऑलराइट अभिषेक, बाय बाय. थैंक यू. थैंक यू सो मच. बाय बाय. अब यहां पर एक बहुत ही सुलझी हुई, समझदार, खूबसूरत, बहुत ही सही व्यक्ति आने वाली है, पर्सन आने वाली है, जो बिना शर्माए सारे जवाब देंगी. ये है कलर्स की चीफ कंटेंट ऑफिसर मनीषा शर्मा. हाय मनीषा. हाय सलमान, हाउ आर यू? तो पूरा देश जानने के लिए उत्सुक है कि मनीषा शर्मा इस लॉकडाउन में क्या कर रही थी, अदर देन आजकल सब वीडियो कॉन्फ्रेंसेस पे काम कर रहे हैं. अदर देन दैट, द फैक्ट इज दैट इट्स बीन नॉट इजी वर्किंग फ्रॉम होम. एज यू नो, आई हैव अ स्मॉल बेबी नाउ, सो आई बीन ऑन हिज ऑनलाइन क्लासेस एंड ही हैज नो कॉन्सेप्ट. उसको तो कॉन्सेप्ट ही नहीं है बिल्कुल ऑनलाइन क्लासेस का, तो वहां पे मेरा थोड़ा टाइम जाता है. फिर घर का काम, घर में बैठ के बस बैठे बैठे हम लोग पागल हो रहे हैं. तो पूरे दिन द हाईलाइट ऑफ आर लाइफ इज वर्क एक्चुअली. तो हम बिग बॉस पे लगे रहते हैं टू फील कि कब शो आएगा, कब जिंदगी आगे बढ़ेगी. सो दैट्स व्हाट आई हैव बीन डूइंग सलमा. गुड, आई एम ग्लैड. बट यू डिस्कवर्ड मदरहुड एज सून एज योर चाइल्ड केम इन. तो कैन यू टेल अस मोर अबाउट द थीम ऑफ दिस बिग बॉस सीजन 14? As people have seen it, and we all have been under a severe lockdown, it's been almost 6 months now. So, hum abhi ab scene paltega, Big Boss dega jawab 2020 ko. We have got a lot of things for the viewers, which is going to be almost like very hopeful, very exciting. A lot of things that we have not been able to do, and we have not been able to go back to our normal lives. So, hum wo sab mind mein rakke, Big Boss ke liye humne bahut sare cheeze plan ki hain. एंड 2 हफ्ते में आप लोग देखेंगे एकदम धमाका. पहले 2 हफ्ते 14 डेज के गेम होगा, एक हम लोगों ने प्लान किया है 14 दिन का गेम. सो दैट विल ऑल बी रिवील्ड जब सीन पलटेगा और बिग बॉस देगा जवाब, जैसे आप बोलते हैं 2020 का. अच्छा, ये दिस सीजन मनीषा दिस सीजन हाउ इज इट गोइंग टू बी एग्जैक्टली द सेम एज द अदर सीजंस? आई मीन डिफरेंट फ्रॉम द अदर सीजंस. मुझे नहीं कहना आपको हर सीजन ये अलग होगा, पर आप लोग और हमारे दर्शक जानते हैं कि हम लोग हमेशा कुछ नया प्लान करके आते हैं. और इस टाइम मैं बस एक चीज कहना चाहूंगी कि हमारे कंटेस्टेंट्स तो 100 दिन घर में लॉकडाउन में ही रहते हैं, तो इस बारी पूरा वर्ल्ड, इंडिया सब ने एक्सपीरियंस किया है कुछ. इट ब्रिंग्स आउट द बेस्ट एंड इट ब्रिंग्स आउट द वर्स्ट इन ह्यूमन बींग्स, एंड दैट इज वॉट बिग बॉस इज ऑल्सो ऑल अबाउट. तो अलग के लिए तो मैं नहीं कहूंगी, पर बहुत बहुत प्लान किया है, बहुत मस्ती डाली है, बहुत हार्डवर्क डाला हुआ है. एंड हम जेन्युइनली चाहते हैं इस साल कि हमारे व्यूअर्स घर बैठे इंजॉय करें और सेफ रहें और हमको सारा काम करने दीजिए. अच्छा, अभी कुछ ऐसे क्वेश्चन है बिग बॉस के बारे में जो लोग हमेशा मुझसे पूछते हैं कि ये दिन में काम करते हैं, घर पर जाते हैं रात को. अब इतने सीजन्स होने के बावजूद ये मिसकंसेप्शन है लोगों में कि ये घर में आते हैं और रात को घर जाते हैं अपने अपने. तो ये प्लीज़ कंफर्म कीजिए. मैं तो हजारों करोड़ों बार बोल चुका हूँ ये कि एक बार जो घर के अंदर गया वो जब तक के उसको बाहर नहीं निकाल दिया गया बिकॉज ऑफ कम वोट्स, वो घर के अंदर ही है. और अगर कोई इंसान घर जाता है ये भी बता दीजिए
क्योंकि ये भी मिसकॉन्सेप्शन है कि मैं घर नहीं जाता, तो मैं जाता हूँ, आता हूँ, हफ्ते के दो एपिसोड्स कंप्लीट करता हूँ और उसके बाद मैं अपने खुद के घर जाता हूँ। सलमान, अगर ये लोग घर जाके सो रहे होते तो हमारा तो बजट ही बहुत बच जाता। दूसरी बात, आपको पता है सिर्फ आपके अलावा और कोई घर ही नहीं जाता है यहाँ पे, उनको जब तक ये शो चलता है लॉकडाउन में रखा जाता है बिग बॉस के घर में, और आप लोग उनको 2400 घंटे भी स्ट्रीम पे देख पाए। एक जमाने में हम जब लाइव स्ट्रीमिंग 24 आवर्स करते थे, तो ये मदर ऑफ ऑल रियलिटी शो है, और इसकी खासियत ही है वर्ल्ड वाइड कि ये कैप्टिव रियलिटी टेलीविजन है, और कम से कम 100 कैमरामैन यहाँ पे लगे हुए हैं, 2400 घंटे उनको शूट करते हैं। तो अभी तभी आपने देखा है बाथरूम से लेकर स्लीपिंग से लेकर बिना मेकअप के आपने सब तरीके, सब मूड, सब गंदे, बिना मेकअप के अच्छे, खूबसूरत, सब सब कुछ दिखता है यहाँ पे। ये सवाल है जो कि लोग सोशल मीडिया पे प्लस मुझसे पूछते हैं कि ये शो आप लोग स्क्रिप्ट करते हो, स्क्रिप्टेड शो है। अब भला बताओ कि इस शो को कोई कैसे स्क्रिप्ट कर सकता है? तो सलमान, आप भी जानते हैं ये स्क्रिप्टेड शो होता तो एक तो कितना हमारे लिए कितना कंट्रोल में रह पाता है, यहाँ तो बिल्कुल आउट ऑफ कंट्रोल हो जाता है। कभी बहुत एक्साइटिंग हो जाता है तो कभी बहुत बोरिंग हो जाता है। इतना लंबा स्क्रिप्ट, 100 दिन, कौन रोया, क्यों रोया, किसने किसको मारा, कौन बैठ के ऐसे सोच सोच के रात को इमेजिन करके लिख पाता, तो ये स्क्रिप्टेड नहीं है, कैप्टिव रियलिटी शो है। ये एक्चुअली मदर ऑफ ऑल रियलिटी शोज, आपने देखा ये देश भर में वर्ल्ड वाइड बहुत मशहूर शो है। दुनिया का बड़ा से बड़ा राइटर और राइटिंग टीम भी ये शो को स्क्रिप्ट नहीं कर सकता। हर सेकंड में ट्विस्ट, हर सेकंड में इमोशन बदलता है, हर सेकंड के अंदर लॉयल्टीज चेंज हो जाती हैं, हंसी आ जाती है, रोना आ जाता है, गुस्सा हो जाते हैं। टास्क के अंदर कैसे स्क्रिप्ट करोगे आप ये? एंड नोबडी इन द वर्ल्ड कैन बी सच गुड परफॉर्मर्स। ये सब है, नेचुरल है। आप ना सिद्धार्थ शुक्ला, ना आप गौहर खान, ना आप शहनाज, ना किसी को भी है ना किसी को भी आप स्क्रिप्ट नहीं कर सकते आप। दिस इज जस्ट देयर पर्सनैलिटीज जो आपको भा जाती है। मनीषा, ये जो हमारे प्रेस मेंबर्स हैं, इनसे आप कुछ कहना चाहेंगी? हाँ, मैं इनको कहना चाहूंगी थैंक यू फॉर सपोर्टिंग अस, देव सपोर्टेड अस फॉर ऑल दीज इयर्स, एंड दिस इज वन टाइम वी नीड मैक्सिमम सपोर्ट। हम लोग बहुत ग्रेटफुल हैं कि आप लोग अभी सब लोग अपने अपने काम पे आने लगे हैं, हम लोग भी अपनी तरफ से शोज पे, शूट्स पे आना शुरू हो गया हम सबका। हमको चाहिए कि आप लोग हमको सपोर्ट करें, हम चाहते हैं कि हमारे व्यूअर्स घर पे सेफ रहें और हम सारा हार्डवर्क करें आप लोगों के साथ और एंटरटेनमेंट दे हमारे व्यूअर्स को। जब तक ये क्राइसिस है हम लोगों के ऊपर, हम चाहते हैं आप लोग घर बैठे हैं, और हम मीडिया से चाहते हैं कि, और ग्रेटफुल भी हैं उन्होंने हमें इतना सपोर्ट किया कि हमें यहाँ भी सपोर्ट करें हमारा शो को एक बहुत बड़ा ब्लॉकबस्टर बनाने के लिए, क्योंकि अब सीन पलटेगा। तो मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन मनीषा, कि हम सब की सेफ्टी का क्या प्रबंध किया है आपने? मान, आप तो जानते हैं इस बारी थोड़ा स्ट्रेसफुल है कोरोना की वजह से, और किसी को भी अगर कोरोना के सिम्टम्स या कोरोना होता है तो हम शूटिंग रोकते हैं। अभी ये आपके दो सवालों का जवाब और देगा कि क्योंकि ये रियल टाइम शो है, हम एक तो बिल्कुल भी रिस्क नहीं ले सकते कि कंटेस्टेंट्स को सबको हमको कोविड टेस्ट करा के घर के अंदर लेके जाएंगे, उनको ऑलरेडी बाहर क्वारंटाइन करके फिर अंदर लेके जाएंगे। हमारा क्रू को रेगुलर टेस्ट करना पड़ेगा और हमको हमको हम चांस ही नहीं ले पाएंगे कि ऑप्शन ही नहीं है कि कोई बीमार पड़े। गॉड फॉरबिड अगर कोई बीमार पड़ेगा इस शो पे, तो हमका हमारे पास कोई ऑप्शन ही नहीं रह जाएगा। हमको कैमरास कंटेस्टेंट्स को देने पड़ेंगे जो घर से शूट करेंगे अपना, तो आई होप वहां तक बात ही ना पहुंचे, क्योंकि नहीं तो फिर आपको नॉट ओनली कंटेस्टेंट्स जो घर में है उनकी शूटिंग स्किल्स भी आपको दिखने लगेंगी। जब तक हमारे को वो SOPs फॉलो करने पड़ेंगे टू कीप एवरीबडी सेफ, हर वीकेंड को हम लोगों को कोविड टेस्ट करने पड़ेंगे पूरे यूनिट, पूरे क्रू का जो जो शूट पे आते हैं। तो ये सब प्रिकॉशंस हमने ऑलरेडी प्लान किए हुए हैं, बट आई होप दैट बिहाइंड द सीन्स टफ होगा, बट लाइक आई सेड वी आर कमिटेड, वी आर मेकर्स ऑफ एंटरटेनमेंट एंड शो मस्ट गो ऑन। मनीषा, जस्ट से अ फ्यू गुड वर्ड्स फॉर मी ना फॉर नेक्स्ट सीजन। आई एम सो हैप्पी टू सी यू सलमान,
I'm so happy you're safe. I'm so happy that you're looking so good as usual. And ye show, I can't imagine ke ye show mein creative.